तो लूज छोड़िए बिल्कुल। और कैसे जा रहा था? ऐसा जाता था। वो इतना नहीं घूम रहा था ना। अब पूरा रोटेशन आ रहा है फुल। अब तो फुल रोटेशन। चलिए बैठो। पहले से कितना % रिलीफ आ गया? लगभग 40 60 समझ लो। 60% रिलीफ आ गया। कितने दिन हो गए अपन को? चौथा दिन है आज। 4 दिन हुए हैं और 60% रिलीफ है। ठीक है, 7 दिन में क्लियर हो जाए।